नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास 6 चैनल की मिक्सर आई है और इस 6 चैनल की मिक्सर में क्या प्रॉब्लम है चलिए हम आप सबको दिखाते हैं। मिक्सर को हम खोल के रखे हैं और इसमें एक दो प्रॉब्लम और थी जिसे हम सॉल्व करने के बाद वीडियो बना रहे हैं। इसमें कुछ वॉल्यूम हमारी ख़राब थी जो कि हम वॉल्यूम को चेंज कर चुके हैं। फिर भी एक ऐसी प्रॉब्लम है दोस्तों जिसके लिए हम वीडियो आप सबको बना रहे हैं ताकि आप सबके लिए वीडियो हो सके तो इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो यहाँ हमें क्या प्रॉब्लम है इस मिक्सर पे चलिए दिखाते हैं। यहाँ हम मोबाइल कॉर्ड को हम ऑन करके रखे हैं, यहाँ बज रही है तो हमारी इस मिक्सर पे हमें एक तरफ बज रही है दूसरी तरफ नहीं बज रही, देख सकते हैं। एक तरफ बज रही है और दूसरी तरफ हमारी कोई भी साउंड नहीं, देख सकते हैं, कोई भी साउंड नहीं, ठीक है। और यहीं पर हम दूसरी ओर आपको हम चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं हल्की सी वॉल्यूम बढ़ाने से ही हमारी, देख सकते हैं, तो देख सकते हैं एक तरफ हमारी नहीं बज रही है, यानी कि लेफ़्ट हो या राइट हो दोनों में से एक तरफ हमारी नहीं बज रही है। देख सकते हैं यहाँ हमें लेफ़्ट बज रही है और राइट नहीं बज रही है। चलिए हम और एक बार आप सबको चेक करके दिखाते हैं। लेफ़्ट बज रही है और राइट में कोई भी साउंड नहीं, देख सकते हैं। और यहाँ हम वॉल्यूम जो है दोस्तों दोनों हम फुल करके रखे हैं, देख सकते हैं, लेकिन कोई भी साउंड नहीं आ रही है। तो क्या फॉल्ट है और कहाँ से प्रॉब्लम आई है दोस्तों, अगर आप सब जानना चाहते हैं तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। मैं गारंटी लेता हूँ कि इस तरह की वीडियो जो है दोस्तों यूट्यूब पर आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेंगे। अगर इस चैनल पर आप विजिट करते हैं और रेगुलर वीडियो देखते हैं दोस्तों तो A to Z इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट्स आप हमारे चैनल के द्वारा सीख सकते हैं। तो अगर हमारी एक तरफ की आउट बंद हो जाती है तो इस रीजन में हम कैसे चेक करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देखिए, अगर आपकी भी मिक्सर पर एक तरफ बज रही है और दूसरी तरफ नहीं बज रही तो क्या करना है। सबसे पहले यहाँ से चेक करना है, ठीक है। यहाँ ट्विजर लेना है और इस तरह से टच करके देखना है। देख सकते हैं तार अगर हमारी शॉर्ट है तो यहाँ से भी हमारे कोई कनेक्शन नहीं, देख सकते हैं, यानी कि यहाँ हमारी कनेक्शन आ रही है, ठीक है। अब यहाँ से जब कनेक्शन आ रही है तो हमें क्या करना है, एक बार यहाँ से ट्विजर टच करके इससे यहाँ हमें देखना है चेक करके, ठीक है। तो यहाँ से बज रही है, यानी कि दोनों टच कर देने से हमारी बज रही है, यानी कि लेफ़्ट और राइट में से हमें लेफ़्ट की जो वॉल्यूम आ रही है राइट में नहीं आ रही है, ठीक है। तो हमें और क्या चेक करना है, यहाँ से हमें वॉल्यूम को भी एक बार टच करके देखना है। यहाँ जो वॉल्यूम है, यहाँ दोनों वॉल्यूम इस तरह से ट्विजर की सहायता से टच करके देखना है, ठीक है। तो यहाँ से भी टच करके देख रहे हैं तो यहाँ भी हमारी वॉल्यूम जो है दोस्तों बिल्कुल सही है, वॉल्यूम से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। तो अब तीसरी स्थान पर हमें क्या करके देखना है, यहाँ जो हमारी आउट ऑक्स हो रही है, यहाँ जो पेन की वॉल्यूम है, ये पेन की वॉल्यूम है, इसे भी कम या ज़्यादा करके देख लेना है। तो यहाँ से भी हमें कोई भी रीजन देखने को नहीं मिल रहा है, देख सकते हैं। और ट्विजर से छूते हैं तो कोई भी रीजन देखने को नहीं मिलता है। तो आखिरी में हमें क्या करना है दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ हमारी जो एक IC लगी हुई है 4558 की, इस IC को एक बार हमें चेंज करके देखना है। यहाँ जो IC लगा हुआ है इस IC को एक बार हमें चेंज करके देखना है। चलिए सबसे पहले हम ओपन करते हैं और दिखाते हैं आपको, ठीक है। तो देख सकते हैं इस चैनल में से हमें 4558 का एक IC देखने को मिला है जो कि साउंड IC है, देख सकते हैं। पूरी अच्छी तरह से आपको हम दिखा रहे हैं, ठीक है। इस IC को एक बार हम चेंज करेंगे, ठीक है। और ये IC को हम चेंज करने के बाद हम दूसरा लगा के एक बार हम देखते हैं, ठीक है। इस IC की वजह से भी हमें लेफ़्ट और राइट की जो वॉल्यूम है दोस्तों यहीं से पास होती है, ठीक है। जबकि हम इस IC की जगह हम ये दोनों वॉल्यूम को हम चेंज कर चुके हैं, देख सकते हैं, ठीक है। फिर भी हमारी साउंड जो दोस्तों नहीं आई है, ठीक है। तो आखिरी में हम क्या करेंगे, इस IC को एक बार हम चेंज करके आप सबको हम दिखाएंगे। तो चलिए हम थोड़ी देर के लिए हम वीडियो को पॉज कर देते हैं, इस IC को हम रिमूव कर देते हैं और दूसरा लगा के एक बार हम चेक करके देखते हैं, ठीक है। तब IC को हम लगा चुके हैं, ठीक है, देख सकते हैं। यह IC लग के कम्प्लीटली रेडी हो चुका है, लेकिन IC का जो पिन सब होता है जिसे एक दूसरे के साथ टच नहीं होना चाहिए, ठीक है।
इसलिए हम अच्छी तरह से ध्यानपूर्वक से इसे एक एक करके हम साइड कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ से साइड हो चुका है। अब हमारे पिन जो है दोस्तों देख सकते हैं एक एक करके दिख रही है। ठीक है, और यहाँ साफ़ कर देंगे। अब देखिए यहाँ साउंड आ चुका है। अब चलिए आप सबको हम चेक करके दिखाते हैं। और ये जो पिन है 12 वोल्ट ड्राइव के लिए, इसे भी हम कनेक्ट कर देंगे इस बार। तो बढ़िया से अब हम इसको सेट कर देते हैं। ठीक है, चलिए अब हम चेक करते हैं। ठीक है, अब यहाँ हमारी एक लेफ़्ट वाली है और राइट वाली यहाँ है। ठीक है, अब चलिए दोनों को हम स्क्रू टाइट कर लेते हैं और फिर चेक करके आपको दिखाते हैं। तो चलिए अब हम मिक्सर को फिर से हम दोबारा ऑन करते हैं और एक बार हम ट्राई करके देखते हैं। ठीक है, अब एक कोई भी सॉन्ग हम प्ले कर देते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं अब ये राइट में भी बजने लगा है और लेफ़्ट में भी। चलिए आज चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं, चलिए देख सकते हैं यहाँ भी बज रही है, इसमें भी बज रही है और इसमें भी बज रही है। देख सकते हैं, तो देख सकते हैं दोस्तों ये आईसी का ही प्रॉब्लम था। इस आईसी को हम जैसे ही चेंज किए हमारी दोनों तरफ साउंड जो है दोस्तों आ चुकी है। ठीक है, तो छोटा सा इन्फॉर्मेशन था आप सबके लिए। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को एक लाइक करके नोटिफिकेशन घंटी ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।